रहे रिवर राफ्टिंग करने। शिवपुरी से हमारा जानकी सेतु तक का राफ्टिंग होने वाला है 16 किलोमीटर। और क्या फेयर पड़ा हमें क्या नहीं, तो ये वीडियो के एंड में तुम्हें पता चलेगा। ये हमारा राफ्ट है, ये क्या बोला जाता है, बोट। ये लेवल 4 का वेस्ट, ये लेवल 4। ये एक बार बोलिए हमारी ऑडियंस को, एक बार आए बिल्कुल आए और मजे ले। Cheers! मैगी प्लस वाटरफॉल रिवर साइड, क्या ही चाहिए आप।